मेरा नाम पंडरी है और मैं आज आपको ये वेपोराइज़र के बारे में बताने वाला हूँ। ये मतलब पहला वीडियो है। हेल्थ की वीडियोस में बनाता हूँ। तो ये देखिए मेरे पास जो है वो MHS ब्रेथ इजी वेपोराइज़र। तो ये मैंने ख़रीदा था 2 महीने पहले। तो चलिए देखते हैं कि इसके क्या क्या फ़ीचर्स है, इससे कैसे यूज़ किया जाता है और ये प्रोडक्ट क्या है एग्जैक्टली, वो मैं आपको आज दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये है जो MHS ब्रेथ। तो ये जो है ये स्टैंड जैसा है, ये बाकी 3 मेन अटैचमेंट है। और देखिए दोस्तों, ये स्टीमर है। ये है मेन स्टीमर। मेन स्टीमर क्या होता है कि इसमें ये आपको प्लग इन करना होता है इलेक्ट्रिकल बोर्ड में। 2 पिन है, तो इसमें आपको ये पानी भरना है। तो मैं देखता हूँ कि इसमें क्या क्या है। तो इसमें लेवल दिया हुआ है कि पानी का लेवल क्या क्या, वाटर लेवल इधर तक लेना है। ये देखिए इधर लिखा है वाटर लेवल, तो इधर तक आपको पानी भरना है। पानी भरते वक्त आपको सिर्फ याद रखना है कि इसमें आपको अपना एक्वागार्ड का वगैरह पानी ना भरे, तो वो वेपोराइज नहीं होता, उसका भाप नहीं बनता है। तो उसको आपको नॉर्मल पानी भरना है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि वो इसको कैसे यूज़ किया जाता है। मैं एक्चुअली इसमें पानी डाल के देखेंगे और प्लग इन करके देखेंगे कि कैसे यूज़ होता है। इसमें आप विक्स भी डाल सकते हैं या कोई भी झंडू बाम वगैरह ऐसा कुछ डाल सकते हैं आप, तो इसको यूज़ करने के लिए। चलिए इसमें तो देखिए पानी भर दिया मैंने, थोड़ा सा मैंने कम भरा है। तो अभी इसको प्लग इन करता है। ये हो गया प्लग इन और ये हो गया स्टार्ट। तो चलिए देखते हैं क्या कैसे क्या करना। तो ये देखिए ये थोड़ा थोड़ा भाप आना शुरू हो गया है। इसका फ़ायदा यह है कि ट्रेडिशनल वे से ये भाप जल्दी तैयार होता है, तो इसीलिए क्या बहुत सारे लोग ये यूज़ करते हैं। और आजकल जैसे वायरस बहुत सारे आने लगे हैं, तो ये देखिए ये भाप आना स्टार्ट हो गया है इसमें से। तो इसमें ये देखिए ये हम इसके ऊपर फिट करते हैं, ठीक है। और ये देखिए ये ऐसे भाप आता है। तो जैसे जैसे ज़्यादा भाप आता है तो आपको ये ऐसे लेना है। ये मेरा चश्मा निकाल देता हूँ मैं, ताकि मैं आपको प्रॉपरली दिखा सकूँ। आप चादर या बेडशीट का भी यूज़ कर सकते हैं, ताकि आप अपने आप को ढक सके ऐसे और भाप ले सकें। इसमें 3 अटैचमेंट है, देखते हैं इसका यूज़ क्या है।
तो इसको हम निकाल देते हैं। तो इसको इस छोटे वाले को यहाँ पे फिट कर देते हैं। तो ये छोटे वाले होल में से, ये देखिए दोस्तों, ये छोटे वाले होल में से ये भाप आना शुरू हो जाएगा, यानी कि आपको डायरेक्ट नाक में जाएगा वो। ठीक है, तो इसको हम निकाल देते हैं। ये दूसरा अटैचमेंट हम यूज़ कर के देखते हैं। ये देखिए, इसको ऐसे अटैच कर दिया तो ये पूरे फेस के ऊपर आएगा। ये भी डायरेक्ट नाक में जाता है। ठीक है।